नमस्कार, मैं सुनीता सुजोग एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट आज आपको ये बताने वाली हूँ कि हम कैसे पता करें कि हमारे शरीर में बीमारी का क्या कारण है। हमारा शरीर के सारे अंग बायो क्लॉक के हिसाब से चलते हैं। हमें जब भी कोई एकदम से परेशानी हो जाए या कोई परेशानी टाइम के हिसाब से आए तो हम बायो क्लॉक के हिसाब से पता कर सकते हैं कि हमारा कौन सा ऑर्गन इफ़ेक्टेड है। इनमें से एक है हमारा लंग्स का एक्टिवेशन का टाइम है सुबह 3 बजे से 5 बजे तक। जब भी कोई परेशानी हमें तीन बजे से लेके सुबह 5 बजे तक के बीच में होती है तो इसका मेन कारण लगभग लंग्स होता है। तो हमें इसका ट्रीटमेंट करने के लिए हमारा जो हाथ का अंगूठा है वहाँ पर हमें मसाज करनी होगी। हमें अपने अंगूठे पर स्लाइडिंग मोड में या तो मसाज करनी होगी या फिर इसको हल्का हल्का प्रेस करना होगा। नमस्कार, धन्यवाद।